बहुत समय पहले की बात है। एक हरे भरे जंगल में एक लंबी गर्दन वाली जिराफ और चालाक लोमड़ी रहती थी। दोनों अच्छे दोस्त थे और अक्सर साथ में खेला करते थे। एक दिन जंगल में एक बड़े पेड़ पर मीठे मीठे फल लगे थे। जिराफ ने फलों को देखा और उसने लोमड़ी से कहा, देखो वे फल कितने मीठे और स्वादिष्ट लग रहे हैं, चलो उन्हें खाते हैं। लोमड़ी ने जिराफ की बात मानी और दोनों पेड़ के पास गए। जिराफ ने अपनी लंबी गर्दन का फायदा उठाते हुए फलों को आसानी से तोड़ लिया और उन्हें खाना शुरू कर दिया। लोमड़ी ने भी फल खाने की कोशिश की, लेकिन उसकी छोटी गर्दन के कारण वो फल नहीं तोड़ पाई। उसने सोचा, अगर मैं जिराफ से मदद मांगूंगी तो वो मेरी मदद जरूर करेगी। लोमड़ी ने जिराफ से कहा, मेरे दोस्त, क्या तुम मुझे भी कुछ फल दे सकते हो? जिराफ ने खुशी खुशी सहमति दी और कुछ फल नीचे गिरा दिए। लोमड़ी ने उन फलों को खा लिया और दोनों दोस्त मिलकर फलों का आनंद लेने लगे। इस घटना के बाद जिराफ और लोमड़ी ने समझा कि एक दूसरे की मदद करके वे दोनों खुश रह सकते हैं। इस प्रकार उनकी दोस्ती और भी मजबूत हो गई और वे हमेशा साथ में रहते हुए एक दूसरे की मदद करते रहे। किसी गांव में एक विशाल पेड़ पर एक हरा भरा तोता रहता था। उसका नाम मिट्ठू था। मिट्ठू बहुत बुद्धिमान और हंसमुख था। पेड़ के नीचे एक छोटे से बिल में दो चूहे रहते थे, जिनके नाम चीकू और मीकू थे। वे दोनों भाई थे और हमेशा एक दूसरे के साथ खेलते रहते थे। एक दिन मिट्ठू ने देखा कि चीकू और मीकू कुछ परेशान लग रहे हैं। उसने उनसे पूछा, क्या हुआ दोस्तों, तुम इतने चिंतित क्यों हो? चीकू ने जवाब दिया, हमारे घर के पास एक बड़ी बिल्ली आ गई है। वो हमें पकड़ने की कोशिश कर रही है। हम बहुत डरते हैं। मिट्ठू ने थोड़ा सोचा और फिर मुस्कुराया। उसने कहा, चिंता मत करो, मेरे पास एक योजना है। उसने चीकू और मीकू को अपनी पीठ पर बैठाया और उन्हें पेड़ की ऊंची शाखाओं पर ले गया। वहां से उन्होंने बिल्ली पर नजर रखी। जब बिल्ली बिल के पास आई तो मिट्ठू जोर जोर से चिल्लाने लगा, कांव कांव। देखो बिल्ली। उसकी आवाज सुनकर बिल्ली डर गई और वहां से भाग गई। चीकू और मीकू ने मिट्ठू का धन्यवाद किया। वे अब सुरक्षित महसूस कर रहे थे। मिट्ठू ने कहा, दोस्ती में ही शक्ति होती है। इस घटना के बाद चीकू, मीकू और मिट्ठू हमेशा साथ रहते थे और एक दूसरे की मदद करते थे। उनका यह मजबूत दोस्ती का बंधन सबको प्रेरणा देता था।